हे गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल अकेडमी में आपका स्वागत है। तो गाइस, जैसे कि आपके लैपटॉप की साउंड चली जाती है, उसको किस प्रकार से वापस ला सकते हैं, तो आपका ये आज का टॉपिक होने वाला है। जैसे कि मैंने क्या काम करा कि मैं अपने लैपटॉप के क्या है गाने सुन रहा था, सुनते सुनते मेरे लैपटॉप में क्या हो चुका है, यहाँ गुणा का निशान आ चुका है और मेरे लैपटॉप में वॉइस भी नहीं आ रही है। चाहे मैं कुछ भी कर लूँ पर लैपटॉप में आवाज़ नहीं आ रही। तो इसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना होगा, मैंने सोचा कि मैं अगर जब मेरे साथ ये प्रॉब्लम हुई है तो मेरे ऑडियंस के साथ भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसको ठीक करने के लिए मैंने आपको कुछ 2 पॉइंट बताने हैं। तो आपको क्या करना है, उन पॉइंटों को सीखने के लिए आपको सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल पर फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा लेना। तो चलिएगा वीडियो की ओर चलते हैं। तो सबसे पहला तो आपको ये गुणा का निशान दिखाई दे रहा होगा स्पीकर के ऑप्शन पर। तो इसको हटाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको यहाँ सर्च बार दिखाई दे रहा होगा, या तो आपको इस सर्च बार में कंट्रोल पैनल लिख लेना है, नहीं तो आपके डेस्कटॉप की स्क्रीन पर कहीं पर भी आपको कंट्रोल पैनल का ऑप्शन दिखाई दे जाएगा। जैसे कि मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ कंट्रोल पैनल। तो देखिएगा कभी कभी किसी के लैपटॉप पर नहीं होता, तो आपको कुछ नहीं करना, सिंपली यहाँ लिख लो कि सर्च बार में नीचे दिखाई दे रहा होगा जहाँ मेरी पेंसिल का आइकन चल रहा है, नीचे सर्च बार में कंट्रोल पैनल, तो CAN। अभी तो लिखे नहीं गया, अब मैं इसको सर्च करता हूँ तो अब मैं लिखता हूँ कुछ CANT। जैसे मैंने कंट्रोल लिखा, इतना कंट्रोल लिखने के बाद यहाँ आ गया है कंट्रोल पैनल लिखा हुआ, तो मैंने इसको सिंपली क्लिक कर दिया। जैसे मैं इस पर सिंपली क्लिक करता हूँ उसके बाद में आपको यहाँ काफ़ी सारे इंटरफेस देखने को मिल जाते हैं। इन इंटरफेस में आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ साउंड का ऑप्शन चेक करना है। जैसे मैं यहाँ साउंड के ऑप्शन पर चेक करता क्लिक करता हूँ, क्योंकि साउंड का ऑप्शन आपको ढूंढना, उसके बाद आपको यहाँ इस प्रकार के 2 इंटरफेस दिखाई दे जाएंगे। ठीक है, तो इनमें से आपको नीचे वाला ऑप्शन तो दिखाई देगा ना, ये वाला, ये इस वाले ऑप्शन पर आपको जो माउस का कीबोर्ड होता है उसका लेफ्ट बटन दबाना। लेफ्ट बटन दबाने के बाद देखिएगा आपका यहाँ इनेबल कर देना। आपको क्या है, ये आपका डिसेबल होया हुआ है, तो आपको यहाँ इनेबल कर देना। जैसे आप इनेबल करोगे तो आपको देखिए यहाँ भी गुणा का निशान चला गया है। और जैसे मैं यहाँ इस प्रकार से जब लेफ्ट बटन दबाओगे और डिसेबल कर दोगे तो आपका गुणा का निशान फिर आ चुका है। तो आपको क्या करना है, आपकी वॉल्यूम वापस लाने के लिए या तो लेफ्ट बटन दबाना है और इनेबल कर देना है, और आपका यहाँ राइट का निशान आ चुका है और यहाँ पर भी एक निशान गायब हो चुका है। उसके बाद सिंपली आपको ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करोगे तो आपकी वॉल्यूम तो है, जो आवाज़ है वो क्या हो चुकी है, वापस आ चुकी है। चलिएगा उसको देख लेते हैं वापस आई भी है या नहीं। तो हमको इसको क्या कर देना, कैंसिल कर देना है। कैंसिल करने के बाद ये गाना चल रहा था, तो मैं इसको जैसा ओके करके देखता हूँ तो देखिएगा इसकी आवाज़ क्या है, मैंने यहाँ से कम कर रखी है काफ़ी। तो देखिएगा जैसे कि मैं यहाँ से देखता हूँ और यहाँ की साउंड इसकी, ठीक है। तो अब मैं इसको चला के देखता हूँ तो ये कि मेरी आवाज़ आ चुकी है, पर मैं आपको इसलिए नहीं दिखाना चाह रहा क्योंकि मेरे क्या है, जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो इसमें क्या लगी पड़ी है, माइक, मतलब माइक लगा पड़ा है और मैं काफ़ी दूर हूँ। तो इस माइक की वजह से आपकी वॉल्यूम नहीं आ रही। मैंने सोचा क्यों नहीं आ रही, तो माइक की वजह से वॉल्यूम नहीं आ रही, पर आशा है कि आपकी वॉल्यूम वापस आ चुकी होगी। ठीक है, तो चलिएगा चलते हैं, इस वीडियो को ही समाप्त करते हैं और फिर मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय, टेक केयर, ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।